इतना बड़ा शरीर लेकर भी तू गांव का सबसे बेकार है। मैं मेहनत करता हूँ, पर आज ये शब्द बहुत चुभ रहे हैं। सब मेरी ताकत देखते हैं, मेरा दर्द नहीं। मैं दिन भर काम करता हूँ, फिर भी मुझे कमजोर समझा जाता है। आज रो रहा हूँ, कल खुद को बदलूंगा। मैं खुद से वादा करता हूँ कि हार नहीं मानूंगा। शरीर थक गया है पर सपने जिंदा हैं। हर दिन खुद को साबित करना पड़ता है। मैं गिरा हूं पर रुका नहीं। हर तकलीफ मुझे मजबूत बना रही है। आज मेरी मेहनत मेरी पहचान बन गई है। अब लोग मेरी इज्जत करते हैं। तू बहुत आगे निकल गया है। मैं अपने दम पर यहां तक पहुंचा हूं। जो अपमान करते हैं उनकी मुझे जरूरत नहीं। मैं अपने आत्मसम्मान के साथ आगे बढ़ूंगा।